ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି କି ତୁମକୁ ରାଇଟର ବିଷୟରେ ଯାହା ଶିଖାଯାଇଥିଲା ତାହା ସବୁ ତୁମେ ମନେ ରଖିଛ ଏବଂ ସେ ବିଷୟରେ ତୁମର କିଛି ଡାଉଟ୍ ନଥିବ। ଏବେ ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ସେଥିରେ ତୁମକୁ ଶିଖାଯାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମ ଦ୍ୱାରା ରାଇଟର ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କର। ଯଦି ତୁମକୁ ଫାଇଲ୍ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ତୁମେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଦ୍ୱାରା ଶିଖିପାରିବ। ଏବେ ଆମେ ଓପନ୍ ଅଫିସକୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ମାଧ୍ୟମ ଶିଖିବା। ଏଥିପାଇଁ ତୁମ ଡେସ୍କଟପ୍ରେ ଥିବା ଓପନ୍ ଅଫିସ୍ ଫାଇଲ୍ଟିକୁ ଦେଖ ଏବଂ ଏହାକୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ନିଜର ପଏଣ୍ଟର କିମ୍ବା କର୍ସର୍କୁ ଏହା ପାଖକୁ ନେଇ ଡବଲ୍ କ୍ଲିକ୍ ଏହା ଉପରେ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ୱିଣ୍ଡୋ ଆସିବ ଯେଉଁଥିରେ ତୁମେ ଓପନ୍ ଅଫିସର ବିଭିନ୍ନ କମ୍ପୋନେଣ୍ଟସ୍ ଗୁଡ଼ିକ ଦେଖିପାରିବ। ଏହାକୁ କ୍ୱିକ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋ କୁହାଯାଏ ଏବଂ ଏଥିରେ ଥିବା ଟେକ୍ସଟ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ଓପନ୍ ଅଫିସ୍ ରାଇଟରର ପେଜ୍ ଓପନ୍ ହୋଇଯିବ। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ମେନ୍ୟୁ ବାର୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ରାଇଟର ଫାଇଲ୍ରେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ମେନ୍ୟୁ ରହିଛି ଯେପରିକି ଫାଇଲ୍, ଏଡିଟ୍, ଭ୍ୟୁ, ଇନସର୍ଟ ଇତ୍ୟାଦି। କିନ୍ତୁ ଏହି ଅଧ୍ୟାୟରେ ଆମେ କେବଳ କିଛି ସବ୍ ମେନୁ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା ଏବଂ ସେଗୁଡ଼ିକର ବ୍ୟବହାର ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବା। ସେଗୁଡ଼ିକ ହେଲା ନ୍ୟୁ, ଓପନ୍, ରିସେଣ୍ଟ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ, ସେଭ୍, ସେଭ୍ ଏଜ୍, ଏକ୍ସପୋର୍ଟ ଏଜ୍ PDF ଇତ୍ୟାଦି। ଏବେ ତୁମ ଆଗରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ଟାଇପ୍ କର। ଏବେ ଆମେ ଫାଇଲ୍ ମେନୁର ସବ୍ ମେନୁ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ଫାଇଲ୍ ମେନୁର ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ସବ୍ ମେନୁ ରହିଛି ଯେପରିକି ନ୍ୟୁ, ଓପନ୍, ରିସେଣ୍ଟ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ, ସେଭ୍ ଇତ୍ୟାଦି। ଆମେ ସେଗୁଡ଼ିକୁ ସବ୍ ମେନୁ କହିଥାଉ। ଏବେ ଆସ ମେନୁ ବାର୍ର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଫାଇଲ୍ ମେନୁକୁ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଆସିବ, ସେଥିରେ ପ୍ରଥମ ଅପ୍ସନ୍ଟି ହେଉଛି ନ୍ୟୁ। କହିପାରିବ କି ଆମେ ସେଭ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ? ଯଦି ତୁମେ ଗୋଟିଏ ଫାଇଲ୍ ତିଆରି କରୁଛ କିମ୍ବା ଯଦି କିଛି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଟାଇପ୍ କରୁଛ ଏବଂ ତୁମେ ପରେ ସେହି ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ କାମ କରିବା ପାଇଁ ଚାହଁ କିମ୍ବା ସେହି ସମାନ ଫାଇଲ୍ କିମ୍ବା ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ ଅଧିକ କିଛି ଯୋଡ଼ିବା ପାଇଁ ଚାହଁ ତେବେ ତୁମକୁ ସେଭ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିବାକୁ ହେବ। ସେଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଏସ୍ ବଟନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ଫାଇଲ୍କୁ କିପରି ସେଭ୍ କରାଯାଏ ତାହା ଶିଖ। ଏବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଆମର ରାଇଟର ଫାଇଲ୍କୁ କିପରି ସେଭ୍ କରାଯାଏ ତାହା ଶିଖିବା। ଏଥିପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ନିଜର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍କୁ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ଫାଇଲ୍ ଅପ୍ସନ୍ ପାଖକୁ ନିଅ ଏବଂ ବାମ ବଟନ୍କୁ ଗୋଟିଏ ଥର ଦବାଅ। ଏହାଦ୍ୱାରା ସେଠାରେ ଗୋଟିଏ ଛୋଟ ବକ୍ସ ଆସିବ ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି ଏବଂ ସେଥିରେ ଥିବା ସେଭ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ପେଜ୍ ଓପନ୍ ହେବ ଏବଂ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ଏହାକୁ କେଉଁଠାରେ ସେଭ୍ କରିବ ତାର ଲୋକେସନ୍କୁ ସେଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି ଏହିଭଳି କରିପାରିବ। ଏହାପରେ ଫାଇଲ୍ର ନାମ ଦେବା ପାଇଁ ତୁମେ ଏହିଠାରେ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ ଫାଇଲ୍ ନେମ୍ ଜାଗାରେ ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି ଏବଂ ସେଠାରେ ନିଜର ଫାଇଲ୍ର ନାଁ ଲେଖିପାରିବ।
एहा परे तळे लेखा जायतिबा सेव ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखी पारिबो कि तुमरो फाइल टी सेव होई जायछि एवं तुम्हें जेउ नारे लेखितिलो फाइल टी सेई नारे फाइल टी आसी जायछि। एबे एही फाइल टी कु तुम्हें जेउ जागरे सेव करितिलो सेईठार देखि पारिबो जेपरि कि तुम्हें डेस्कटॉप रे सेव करितिलो तेनो तुम्हारा फाइल टी डेस्कटॉप उपरे आसी जायछि। तुम्हारा फाइल को सेव करिवार शॉर्टकट कमांड हेउछि कंट्रोल प्लस एस बटन। एहा द्वारा तुम्हें तुम्हारा फाइल को सेव करि पारिबो। तुम्हें समस्ते कहि पारिबो आमे न्यू ऑप्शन को काहे कि व्यवहार करिथाउ। आमे न्यू ऑप्शन को नुवा फाइल किंबा नुवा राइटर पेज पाइवा पई व्यवहार करिथाउ। तेबे तुम्हें समस्ते कहि पारिबो कि आमे नुवा फाइल काहे कि नै थाउ। जेते बेले तुम्हें डॉक्यूमेंट रे टाइप करूछ एवं तुम्हें सही काम सारी देउछ तापरे अन्य किछि काम पई तुमको आउ गुटे नुवा पेज रो आवश्यक सही समय रे तुमको न्यू ऑप्शन को व्यवहार करिया पई होई थाए। तुम्हें गोटिए समय रे तुम कंप्यूटर रे अनेक गुड़िए नुआ पेज खोली पारिबो एवं सही नुआ पेज गुड़ी करे तुम्हें समान समय रे अलगा अलगा काम मध्य करी पारिबो। आमे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस एन बटन व्यवहार करी नुआ फाइल को मध्य ओपन करी पारिबा। आसो एबे एही वीडियो को देखिबा एवं किपरि नुआ पेज पाई पारिबा ताहा सिखिबा। एबे एही वीडियो देखि आमे आउ गोटे नुआ राइटर पेज को किपरि पाई पारिबा ताहा सिखिबा। जेतेबेले आमको नुआ पेज आवश्यक सेतेबेले नुआ पेज पाइया पई आमे प्रथमे हमर कर्सर किंबा पॉइंटर को फाइल मेनू पाख को नेबा को होबो। जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछ सेठारे गोटिए थरो क्लिक करो तुम्हें देखि पारिबो सेठे गोटे छोट बॉक्स ओपन हेबो जोंथिरे प्रथम ऑप्शन न्यू रहिछि एवं ताहा उपरे कर्सर आनला परे सेठे आउ गोटे छोट बॉक्स आसीबो जोंथिरे अनेक गुड़े ऑप्शन लिखा हैछि। तार प्रथम ऑप्शन टी लिखा जायछि टेक्स्ट डॉक्यूमेंट जेउ भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ एहा उपरे गोटिए थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हारा नुआ राइटर रो पेज ओपन होई जिवो। तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस एन बटन दबाई नुआ पेज मध्य ओपन करि पारिबो। तुम्हें जानिछो कि आमे ओपन काहे कि व्यवहार करिथाउ। जदि फाइल को सेव कला परे तुमको किछि पुनर्बार टाइप करबाक अछि सेही समान फाइल रे तबे तुमको ओपन सब मेनू को व्यवहार करिया पई होई थाए। एहारो शॉर्टकट कमांड हेउची कंट्रोल प्लस ओ बटन। एबे आसो एही वीडियो को देखिबा एवं किपरि गोटिए फाइल को ओपन करा जाए ताहा सिखिबा। एबे आमे हमरो राइटर फाइल को किपरि ओपन करि परिबा ओपन सब मेनू सहाय्य रे ताहा सिखिबा। जेउ राइटर फाइल को आमे पूर्वरु सेव करि रखिछु एथि पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फाइल ऑप्शन पाखो को नेकि जाओ जेउ भली वीडियो रे देखा जायछि एवं गोटिए थरो बामो बटन को दबाओ। एहा द्वारा सेठे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जहार द्वितीय ऑप्शन टी ओपन रहिछि। एहा को गोटिए थरो क्लिक करो। एहा द्वारा गोटे नुवा पेज आसीबो जेउ थिरे बहुत गुडी ऑप्शन लेखा जायछि। तुमको यह मन रखिया पई हेबो कि तुमरो फाइल टी को तुम्हें केउठारे सेव करितिलो डेस्कटॉप किंबा डाउनलोड किंबा रिसेंट फाइल जेउठारे तुम्हें तुमरो फाइल टी को सेव करितिलो सेई ठारु ओपन करिया पई हेबो। एति मध्यरो तुमको तुमरो फाइल टी को सिलेक्ट करिया पई हेबो। एबे तुमरो फाइल टी को ओपन करिया पई प्रथमे या को सिलेक्ट करो तापरे ओपन लेखा जायथ ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा
तुमर फाइल टी ओपन होई जिवो एवं एहा को ओपन करिया पई शॉर्टकट कमांड होची कंट्रोल प्लस ओ बटन एहा माध्यम रे तुमे तुमर फाइल को ओपन करि परिबो तापरे तुमे रिसेंट डॉक्यूमेंट विषय रे सिखिबो कोन तुमे कहि परिबो कि रिसेंट डॉक्यूमेंट गुडी को कोन रिसेंट डॉक्यूमेंट गोटिए ऑप्शन अटे जहा जणाई थाए कि तुमे केउ फाइल गुडी करे वर्तमान काम करूछ एवं सेव करिछ किंबा वर्तमान ओपन करिछ एबे आसो एही वीडियो को देखिबा एवं रिसेंट डॉक्यूमेंट ऑप्शन को आमे किपरि व्यवहार करि परिबा ता सिखिबा एबे आमे रिसेंट डॉक्यूमेंट ऑप्शन को किपरि व्यवहार करा जाय ता सिखिबा रिसेंट डॉक्यूमेंट सब मेनू को व्यवहार करिया पई प्रथमे तुमे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को फाइल मेनू पाख को लेके जाओ जेउ भली वीडियो रे देखा जायछि एवं गोटिए थरो क्लिक करो एहा द्वारा सेठारे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउ थरे तृतीय ऑप्शन टे लेखा जायछि रिसेंट डॉक्यूमेंट जेते बेले तुमे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को रिसेंट डॉक्यूमेंट पाख को आनिबो सेठारे आउ गोटे छोटो बॉक्स ओपन हेबो जेउ थरे अनेक गुडे फाइल रो नाम लेखा आइछि जेउ गुडी को तुमे वर्तमान काम करूछो किंबा सेव करिछो किंबा क्लोज करिछो सेथि मध्यरो तुमे चाहुतिबा फाइल टिकु ओपन करिया पई गोटिए थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुमरो फाइल ओपन होई जिवो एबे आसो सेव एज विषय रे सिखिबा सेव एज ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुमे केऊ जागा रे तुमरो फाइल सेव होई छि जानी परि थाओ एवं जेउ नाम रे फाइल सेव होई छि ताहा मध्य जानी परि थाओ आमे फाइल रो नाम एवं स्थान मध्य परिवर्तन करि परि थाओ एहा को सहज रे बुझिया पई सेव एज ऑप्शन द्वारा तुमे फाइल रो वर्तमान रो स्थान एवं नाम परिवर्तन करि परि थाओ एहा रो शॉर्टकट कमांड हेउछि कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एस बटन एबे आसो एही वीडियो को देखिबा एवं सेव एज ऑप्शन को आमे किपरि व्यवहार करिबा ताहा सिखिबा एबे एही वीडियो द्वारा आमे सेव एज सब मेनू को किपरि व्यवहार करा जाय ताहा सिखिबा सेव एज सब मेनू द्वारा आमे राइटर फाइल रो स्थान एवं नाम को परिवर्तन करि परि थाउ एथि पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को मेनू बार रे थिबा फाइल नेम ऑप्शन को पाख को नियो जों भली वीडियो रे देखा जाय छि एवं एथि पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फाइल ऑप्शन पाख को नियो एवं गोटिए थरो बामो बटन को क्लिक करो एहा द्वारा गोटिए तुम आगरे बॉक्स ओपन हेबो जों तिरे विभिन्न गुड़िए ऑप्शन लेखा जायछि सेथिरु सेव एज ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुम आगर गोटे पेज ओपन हेबो तुम फाइल रो स्थान परिवर्तन करिया पई एड्रेस बार रे जो जगह रे सेव करिया पई चाहुचो ताहा को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखि पारुचो ता परे तुम फाइल नेम को चेंज करिया पई फाइल नेम जगह रे निजर फाइल रो नाम लेखो जो पर के एठारे फाइल सेव एज लिखा जायछि ता परे तळे थिबा सेव बटन उपरे गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुमरो फाइल टी नूतन नाम रे सेव होई जिवो एबे एहा को चेक करिया पई प्रथमे फाइल टी को मिनिमाइज करो एवं जे भले आमे सेव करितिलु डेस्कटॉप रे फाइल सेव एज रे फाइल टी आसी जायछि तुमे एहा को शॉर्टकट कमांड कंट्रोल शिफ्ट प्लस एस बटन द्वारा मध्य व्यवहार करि परिबो तापरे तुमे एक्सपोर्ट एज पीडीएफ विषय रे सिखिबो तुमे पीडीएफ रो फुल फॉर्म कोन जानिछो कि पीडीएफ रो फुल फॉर्म हेउछि पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट कहि परिबो कि आमे पीडीएफ फाइल को
काहेकि व्यवहार करिथाउ पीडीएफ गोटिए फॉर्मेट अटे जेउथिरे तुमे सही डॉक्यूमेंट रे कोनोसी परिवर्तन करि परिबो नाही तुमे केवल एहाकु देखि परिबो एवं पीडीएफ फाइल लु टेक्स्ट को कॉपी पेस्ट करि परिबो तुमे कहि परिबो आमे केते बळे एक्सपोर्ट एज पीडीएफ को ऑप्शन को व्यवहार करिथाउ जेते बळे आमे चाहू न थाउ कि आउ केही आम फाइल रे कोनसी परिवर्तन करू किंतु केवल फाइल को पढ़ी पारू सेते बळे आमे फाइल को पीडीएफ फॉर्मेट को परिवर्तन करिथाउ आमे सही फाइल रे किछि बे टाइप करि पारि न थाउ तेनु आमे अमर गुरुत्वपूर्ण फाइल गुडी को सुरक्षित रखिबा पई पीडीएफ फॉर्मेट व्यवहार करिथाउ जेते बळे आमे एही फॉर्मेट व्यवहार करिथाउ सेते बळे केही भी आमो फाइल रे किछि बे टाइप किंबा एडिट करि पारि न थांती आसो एही वीडियो को देखिबा एवं गोटे राइटर डॉक्यूमेंट रु गोटे पीडीएफ फाइल किपरि तयारी करिबा ताहा सिखिबा एबे आमे एक्सपोर्ट एज पीडीएफ सब मेनू को किपरि व्यवहार करा जाए ताहा सिखिबा एथि पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फाइल ऑप्शन पाखो को नै गोटे थोर क्लिक कर एठार गोटे बॉक्स आसिबो जेउठारे एक्सपोर्ट एज पीडीएफ लेखा हेछि सेठा को जाई गोटे थोर क्लिक कर एहा द्वारा तुम आगरे गोटे बॉक्स आसिबो जेउथिरे तुमको किछि परिवर्तन वर्तमान करिया पई हेबो नाही केवल सेठारे थिबा एक्सपोर्ट ऑप्शन पाखो को जाई एहा उपरे गोटे थोर क्लिक कर जहा द्वारा तुम आगरे आ गोटे पेज ओपन हेबो जेउथिरे तुमको फाइल केउठारे सेव करिया पई हेबो तहार लोकेशन सिलेक्ट करिया पई हेबो एवं फाइल रो नाम टी दबा पई हेबो केउ ना रे तुमे फाइल टी सेव करिया पई चाहुचो एवं ता परे सेव ऑप्शन को आसी गोटे थोर क्लिक करिया पई हेबो जेउ भळी तुमे वीडियो रे देखि पारुचो एहा द्वारा तुमरो फाइल टी सेव होई जिवो एहा को चेक करिया पई प्रथमे फाइल को मिनिमाइज करो जेउ भळी वीडियो रे देखि पारुचो एबे तुमे जेउ नाम रे फाइल टी को सेव करितिलो ताहा देखि पारिबो तुमे डेस्कटॉप उपरे एहा उपरे जदि तुमे डबल क्लिक करूछो तेबे सेही पेज टी ओपन होई जिवो एवं तुमे देखि पारिबो सेठारे कर्सर मध्य ब्लिंक करूछि किंतु तुमे एथिरे किछि भी एडिट करि पारिबो नाही जेहेतु एहा एक पीडीएफ फाइल एही परि भाबरे तुमे एही सब मेनू को व्यवहार करि पारिबो पीडीएफ फाइल को ओपन करिया पई तुम पाखरे एडोब रीडर सॉफ्टवेयर थिबा आवश्यक एहा को व्यवहार करी तुमे पीडीएफ फाइल गुडी को रीड करि पारिबो आजिरो क्लास को एबे शेष करिबा तुमे समस्ते तुमरो राइटर फाइल को बंद कर एवं जदि फाइल बंद करिबारे किछि असुविधा हेउछि तेबे वीडियो को देखो एवं सिखो एबे आमे अमर राइटर फाइल को किपरि क्लोज करा जाए एही वीडियो देखि सिखिबा एथि पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को क्रॉस बटन पाखो को नियो एहा को क्लोज बटन कुहा जाए एवं एहा उपरे गोटे थरो क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखि परछो एबे गोटे छोटो बॉक्स आसीबो जेउथिरे तीनोटी ऑप्शन लेखा जायछि सेव डिस्कार्ड एवं कैंसिल जेहेतु आज आम आम फाइल को सेव करिबा नाही तेणु तुम्हें डिस्कार्ड ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर एहा द्वारा तुमर फाइल टी क्लोज होई जिवो तापरे कंप्यूटर को बंद कर एवं जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तबे एही वीडियो को देखो एवं सिखो एबे
आमर सिस्टम को किपरि सटडाउन किंबा बंद करा जाए एही वीडियो देखी सिखिबा। प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टार्ट बटन को आनी गोटे थर क्लिक कर जेउं भली वीडियो रे देखा जायछि। तापरे सटडाउन लेखा जायथिबा जागा रे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुमर कंप्यूटर सटडाउन होइ जिवो। आजिरो क्लास रे तुमे समस्ते फाइल रो सब मेनू गुड़िक विषय रे सिखिलो, जेपरी न्यू, ओपन, रिसेंट डॉक्यूमेंट, सेव, सेव एज एवं एक्सपोर्ट एज पीडीएफ। एवं आमे एही सब मेनू गुड़िक किपरी व्यवहार करा जाए ता सिखिलु। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती